through, but they don't have a fixed shape. As you saw in the experiment, the liquid takes the shape of the container it is put in. Let's talk about the compressibility of liquids. If you take a plastic bottle like this, containing water, if I try to crush this bottle, it looks like I can compress the water. So are liquids compressible? The answer is no. When I'm crushing it, am I really compressing the water? No, I'm compressing the air inside the bottle. Now, if we fill this bottle completely with water, I need to be Superman to be able to crush this bottle. So liquids are almost incompressible, just like solids. Are liquids rigid or fluid? Fluid. That's right. The correct answer is fluid. The word fluid means it can flow easily. As you can see, water can flow easily. So liquids are fluids. Do liquids fill their container completely? The answer is no. As you can see, in the glass and the bottle, the water only occupies its own volume. The rest of the container is air. So liquids do not fill their container completely. Let's place the properties of liquids on our solid has shape and fixed volume, liquid has no fixed shape and fixed volume, है ना? Solid incompressible है, liquid incompressible है. Solid rigid है, liquid है fluid है. And solid do not fill container completely, but liquid also do not fill container completely, है ना? Two minutes है. इसमें कोई दिक्कत है? No sir. No sir. Concept board. Now let's take a look at the third state of matter, gases. Gases have neither a fixed shape nor a fixed volume. Just like liquids, gases take the shape of the container that they are in. One difference is the container needs to be closed. Now liquids have a fixed volume, but gases don't even have a fixed volume. The volume of the gas is the volume of the container. So for example, if I transfer this gas into a larger container, it'll fill that container completely. Or if we apply some pressure and try to fit it into a smaller container, then the volume of the gas will be the volume of the smaller container. That brings us to the next point, compressibility. Gases are highly compressible. For example, I can easily squeeze this balloon. Or I can easily crush the air in this bottle. Gases are usually stored under high pressure since they are highly compressible. That way we can fit more of the gas in a small container. For example, compressed natural gas is stored in cylinders at a high pressure. Just like liquids, gases are also fluids. They can flow. For example, if I open this bottle, can you see the air flowing out? Of course you can't, because air is colorless. But let's say it was a colored gas, then you would easily see it flowing out of the bottle. In fact, the term fluid is collectively used for liquids and gases. As we discussed before, gases are greedy. They want to fill up the container completely. For example, if this bottle contained a gas and I transferred it to a larger container, then the gas would fill up the larger container completely. Another example is, when you open a perfume bottle in a room, the smell spreads through the entire room. So here, the room is like a container to the perfume gas. So gases fill their container completely.
सर योर माइक्रोफोन इज ऑफ. तो आ गैस डज नॉट हैव अ फिक्स शेप है ना. क्यों क्यों फिक्स शेप नहीं है कौन बताएगा? कैन एनीवन से फिक्स शेप क्यों नहीं है सर? बिकॉज वी कैन नॉट सी. वी कैन नॉट सी. नो नो सर बिकॉज मॉलिक्यूल्स इन गैस आर वेरी लूजली पैक्ड. और एक बार रिपीट करो. सर बिकॉज मॉलिक्यूल्स इन गैस आर वेरी लूजली पैक्ड. यस एंड द यू नो गैप बिटवीन द पार्टिकल स्पेस बिटवीन द पार्टिकल इज द हाईएस्ट वन इन कंपेयर टू द गैस लिक्विड्स एंड सॉलिड है ना. तो इसमें जो है ना इसका गैप बहुत ज्यादा रहता है. आपका किताब में पेज नंबर 5 में देखिए इसके बारे में लिखा हुआ है. वी हैव ऑब्जर्व सब सब लोग पेज नंबर 5 खोलिए. क्या लिखा हुआ है देखिए. वी हैव ऑब्जर्व दैट गैसेस आर हाईली कंप्रेसिबल एज कंपेयर्ड टू सॉलिड्स एंड लिक्विड्स. द लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस सिलेंडर दैट वी गेट इन आवर होम और द ऑक्सीजन सप्लाइड टू द हॉस्पिटल्स इन सिलेंडर्स इज कंप्रेस्ड गैस. कंप्रेस्ड नेचुरल गैस इज यूज्ड एज फ्यूएल दीस डेज इन व्हीकल्स due to its high compressibility. Large volume of a gas can be compressed into a small cylinder and transported easily. है ना? कितना बोला गया इसमें कोई दिक्कत है आपको? हाँ सर. ठीक है सबके पास एनसीईआरटी का किताब है? यस सर. नो सर. क्या है? नो सर. क्या कहते हैं आपका ऐप में भी आप लोग देख सकते हैं ना इसको. ओके लेट मी शेयर योर बुक सो दैट यू कैन इन व्हिच पार्ट आई एम. Now this part we are reading. We come to know of what is being cooked in the. Okay, so we come to know of what is being cooked in the kitchen without even entering there by the smell that reaches our nostrils. Nostrils मतलब नाक का जो छेदा होता है ना. How does the smell reach us? The particles of the aroma. Of food mix with the particles of air spread from the kitchen reach us and even farther away. The smell of hot cooked food reaches us in seconds. Compare this with the rate of diffusion of solids and liquids. Due to high speed of particles and large space between them, gases show the property of diffusing very fast into other gases. Hai na? To ek naya property aake isko kehte hain diffusion. In the gaseous state, the particle moves about randomly at high speed. Due to this random movement, the particles hit each other and also the walls of the the pressure exerted by the gas is because of the force exerted by gas particles per unit area of the walls of the container. So, ये picture दिया हुआ है, आप देख सकते हैं इसको, है ना? Solid का ऐसे रहता है, space particle बहुत कम रहता है, liquid में जो है थोड़ा सा ज्यादा रहता है और गैस में बहुत सारा स्पेसेस रहता है. तो जितना आप स्पेस दीजिएगा उतना तो स्पेस मिलेगा आपको, है ना? सो इस तरह से हम लोग देख देखते हैं कि स्पेस बिटवीन द पार्टिकल्स इज द हाईएस्ट वन इन गैसेस इन कंपेयर टू सॉलिड एंड लिक्विड्स, है ना? अभी हम लोग इसमें फेज चेंज में जाएंगे. इसके तरह इससे पहले हम लोग वीडियो थोड़ा देख लेते हैं. Now let's pin the properties of gases to our concept board. Now let's pin the properties of gases. स्क्रीनशॉट ले लेना है सबको. एक स्क्रीनशॉट में आपको पूरी चीज समझ में आ जा रही है.
ये आएगी एग्जाम में, सॉलिड लिक्विड और गैस का कंपेयर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे सवाल आएंगे। हालांकि आप लोग का नवंबर का पहला एमसीक्यू जो है वो बोर्ड से होगा और वो आपका एमसीक्यू में होगा, 40 मार्क्स का एमसीक्यू होगा, ठीक है? तो ध्यान से पढ़ना है ना, दो चैप्टर है पहला चैप्टर, इट विल बी इन इंदौर और होम ओनली, सॉरी सर, इट इज इन एलुमिन ओनली और at home only? No, in the short question only, MCQ question will be there. They will make, they may take it online or they may take it offline. Whatever may be the format is, it does not matter. But the thing is that it will be 40 marks and fully it will be in MCQ mode. As you are thank given, you, sir. It will be offline. Google form. Yeah, in offline maybe. Doesn't matter. So, जैसे कि आप लोग एक exam दिए हैं ना Google form में, तो ऐसे हम लोग का Alumin का portal है। तो पोर्टल में आपका सारा नाम आ जाएंगे, तो उसमें हम लोग उसी में आप लोग एग्जाम देंगे। जब तक आप घर में रहेंगे या किसी जगह में भी रहते हैं तो उसका एक एंट्री करने कर लेना है, वो हम लोग कर लेंगे इंशाल्लाह। हालांकि मध्य प्रदेश में हॉस्टल खोलने का परमिशन मिल गया, तो इस हिसाब से मेरे ख्याल से अक्टूबर का 15 तारीख के अंदर आप लोग हॉस्टल में चले जाएंगे इंशाल्लाह, ठीक है? टू आवर कॉन्सेप्ट बोर्ड, वी हैव डिस्कस्ड द डिफरेंस इन प्रॉपर्टीज between solids, liquids and gases. But what makes something a solid, a liquid or a gas? For example, if you take water, it can exist in all three forms: ice, water and water vapor. Now, it's the same substance water. So how can it exist as a solid and a liquid and sometimes a gas? To answer this question, we need to zoom into matter and take a closer look. As you may already know, all matter, whether solid, liquid, or gas, is made up of tiny, tiny particles. For example, ice, water, and water vapor are all made up of the same tiny particles. That is the water molecules. Now let's compare the three states of matter at a particle level based on these three points: the distance between the particles, the force of attraction between the particles, and the amount of movement or the kinetic energy of the particles. To get a visual feel of things, I would like you to hold up your hands like this and imagine the tips of your fingers as particles. So are you ready? So this is what a solid would look like. The particles are tightly packed. The distance between the particles is very small. The force of attraction between the particles is very strong. So you have to apply a huge force if you want to change the shape of the solid. Even in a solid, the particles are moving, vibrating about their main positions. But their movement is less. Kinetic energy of the particles is small. Now, this is what a liquid would look like. The particles are more loosely packed. The distance between the particles is bigger. The force of attraction between particles is weaker. In a liquid, the particles have more motion as compared to a solid. So the kinetic energy of particles is larger. ये बात समझ में आ रही है आपको? क्यों kinetic energy? Yes, sir. काइनेटिक एनर्जी क्यों ज्यादा है जुनैद, क्यों ज्यादा है? बिकॉज इसकी बीच में स्पेस ज्यादा है सर, स्पेस ज्यादा है इसके बीच में। हाँ है ना, स्पेस ज्यादा है तो उसको घूमने फिरने का ज्यादा मौका मिल रहा है, तो काइनेटिक एनर्जी ज्यादा है, गैस में सबसे ज्यादा होगा, है ना? एंड नाउ दिस इज अ गैस, द पार्टिकल्स आर वेरी लूजली पैक्ड. The distance between the particles is very large. Force of attraction between particles is very weak. In a gas, the particles are moving a lot. They are going crazy. The kinetic energy of the particles is maximum. Let's add the differences. Okay, सारे students जो हैं अपना video on करें. ये तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सुन रहा है कि कौन नहीं सुन रहा है.
देखिए ये भी बहुत अच्छे तरह से, इसको भी एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत अच्छे तरह से इसको दिया गया है. डिस्टेंस बिटवीन पार्टिकल्स इन केस ऑफ सॉलिड इज स्मॉल, इन केस ऑफ लिक्विड इज मीडियम, इन केस ऑफ गैस इज लार्ज. एंड द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन पार्टिकल्स इन केस ऑफ सॉलिड इज स्ट्रॉन्ग, इन केस ऑफ लिक्विड इज वीक, इन केस ऑफ गैस इज वेरी वीक. इन काइनेटिक एनर्जी ऑफ पार्टिकल्स इन सॉलिड इज लो, इन लिक्विड इज मीडियम, इन गैस इज हाई. बिटवीन सॉलिड्स liquids and gases based on particles on our concept board. Now that we are done with the three states of matter, are you ready for the top three questions on this topic coming up for you right now? As we discussed, solids are incompressible. But if you consider a sponge, as you can see, we can easily compress it. So question one is, the sponge is a solid, then why is it compressible? Let me give you a hint. The sponge has holes in it. So what are you really compressing? Now let's look at question two. I'm going to pour the sugar in this beaker into the glass here. Can you see the sugar flowing like water? And the sugar is taking the shape of the glass. So is sugar a solid or a liquid? The solid. Three states of matter that we've seen in this video are solid, liquid, and gas. Do you know that there are two more states of matter? So question three is going to be, what are the other two states of matter? Can we make this more interactive than just watching the video? So do post your answers to the questions, or if you have any doubts, in the सर असाइनमेंट यही रहेगा, बोल देंगे ना असाइनमेंट, बोल देंगे मैं, ये भी रह सकता दूसरा भी रह सकता. चलिए आप इसको अब हम लोग क्वेश्चन खोल लें ना यहाँ पे. द मास पर यूनिटी यूनिट वॉल्यूम ऑफ अ सब्सटेंस इज कॉल्ड डेंसिटी, दैट इज डेंसिटी इक्वल टू मास पर वॉल्यूम. अरेंज द फॉलोइंग इन ऑर्डर ऑफ इंक्रीजिंग डेंसिटी. एयर एग्जॉस्ट फॉर्म चिमनीज, हनी, वाटर चॉक, बटन एंड आयरन. ठीक है, तो इसको जो क्वेश्चंस है ये भी क्वेश्चंस करना है हमको, हम दे देंगे सारा क्वेश्चन क्या क्या है दे देंगे. ठीक है, ठीक है. यहाँ पे एक एक्टिविटी दिया हुआ है, बिफोर दैट एक्टिविटी यहाँ पे हम लोग पढ़ते हैं. पेज नंबर 6 ओपन कीजिए सर. तो अभी हम लोग सॉलिड, लिक्विड और गैस का जो है प्रॉपर्टी पढ़ चुके हैं, है ना. अभी हम लोग इस पर डिस्कस करेंगे कि क्या हम इसको चेंज कर सकते हैं. कैन मैटर चेंज इन स्टेट, क्या आपको पता है ऐसा कोई कोई सिचुएशन जिसमें हम इसको चेंज कर सकते हैं? कौन बताएगा? बाय हीटिंग एंड कूलिंग. हाँ, बाय हीटिंग एंड कूलिंग. बाय हीटिंग एंड कूलिंग सर. या हैंड रेस कीजिए, मुझे तब एक एक करके पूछेंगे ना. हैंड रेस कीजिए अपना. मोहम्मद जायद म्यूट कीजिए अपने. सर बाय हीटिंग एंड कूलिंग. योर वॉइस इज नॉट क्लियर, कैन यू स्पीक लिटिल लाउड? बाय हीटिंग एंड कूलिंग. वेरी गुड, हीटिंग एंड कूलिंग. तो आप अच्छा जुनायद, आप एक दानिश खान आप एक एग्जांपल दीजिए. अपना घर में ऐसा कुछ होता है आप देखें जो ट्रांसफर होता है एक चीज का तीन में? घर में कुछ हम लोग देखते हैं ऐसा? रेहान, रेहान मंसूरी, ऐसा आप देखें कि एक ही चीज को हम लोग तीन फॉर्म में देख सकते हैं, एक सॉलिड में, लिक्विड में और गैसेस में. साथ मोहम्मद बताइए. आइस और आइस है और क्या है? वाटर. यस सर, वाटर एंड गैस. यस, है ना. यस, देखिए वही पांच चीज लिखा हुआ है यहाँ पे. वी ऑल नो फ्रॉम आवर ऑब्जर्वेशन दैट वाटर कैन एग्जिस्ट इन थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर, सॉलिड एज आइस,
liquid as the familiar water and gas as water vapor. What happens inside the matter during this change of state? What happens to the particles of matter during the change of states? How does this change of state take place? We need answers to this question. चलिए तो इसका एक सवाल का एक एक्टिविटी दिया हुआ है यहाँ पे. देखते हैं हम लोग कौन सा एक्टिविटी है. टेक अबाउट 150 ग्राम ऑफ आइस इन अ बीकर एंड सस्पेंड इन अ लेबोरेटरी थर्मोमीटर सो दैट इस बल्ब इज कॉन्टैक्ट विद द आइस. है ना, बल्ब मतलब नीचे जो थर्मोमीटर का जो पारा रहता है, मरकरी रहता है, तो उसको कहते हैं ना. तो ये नीचे तक इसको छू लिया तो देख सकते हैं कि हम लोग क्या क्या इसको हीट किया है ना, बर्नर से हीट किया. तो क्या होगा, थर्मोमीटर का टेम्परेचर बढ़ेगा या घटेगा? बढ़ेगा. और आइस क्या होगा, पानी में कन्वर्ट होगा, पहले मेल्ट हो जाएगी. मेल्ट हो जाएगी. तो देख सकते हैं हम लोग क्या हुआ, ये सेकेंड केस में बर्नर लिया, पानी लिया. अब पानी को हीट करेंगे तो क्या होगा, इसका भी टेम्परेचर जाएगा और ये वेपर हो जाएगा. है ना, घर में जैसे हम लोग चाय बनाते हैं, चावल बनाते हैं, तो क्या क्या होता है, तो इसका जो पानी इवेपोरेट हो जाता है. हाँ, इवेपोरेट हो जाता है. गुड. तो ये तीन चीज होता है ना. तो क्या कहते हैं, स्टार्ट हीटिंग द बीकर ऑन अ लो फ्लेम. नाउ द टेम्परेचर व्हेन द आइस स्टार्ट्स मेल्टिंग. नोट द टेम्परेचर व्हेन द आइस स्टार्ट्स मेल्टिंग. तो ये कितना में मेल्ट करेगा, 0 डिग्री से ऊपर जब होगा, है ना, तो मेल्ट कर जाएगा. Note the temperature when all the ice has converted into water. Record your observation for the conservation of solid to liquid state. Now put the glass rod in the beaker and heat while stirring till the water starts boiling. Keep a careful eye on the thermometer reading till most of the water has vaporized. मतलब ये 100 डिग्री सेंटीग्रेड होगा तभी हो पाएगा, है ना. So record your observation for the conservation of water in the liquid state of a gaseous state. So on increasing the temperature of solids, the kinetic energy of a particles increases due to increase in kinetic energy. ये समझ में आ गया हम लोग को, है ना. जब आप सॉलिड को हीट कर रहे हैं तो ये मेल्ट कर रहा है लिक्विड में, तो काइनेटिक एनर्जी क्या हो रहा है, ये काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज कर रहा है ना. द पार्टिकल स्टार्ट वाइब्रेटिंग विद ग्रेटर स्पीड. द एनर्जी सप्लाइड बाई हीट ओवरकम्स द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द पार्टिकल्स. The particles leave their fixed positions and start moving more freely. A stage is reached when the solid melts and is converted to a liquid. The minimum temperature at which a solid melts to become a liquid at the atmosphere pressure is called its melting point. है ना? तो इसने हम लोग को क्या क्या definition मिला melting point का. A stage is reached when the solid melts and is converted into a liquid. The minimum temperature at which a solid melts to become a liquid at the atmospheric pressure is called its melting point. So what is a melting point? The melting point of a solid is an indication of the strength of the force of attraction between its particles. है ना? इसको अच्छे तरह पढ़ना है, melting point आता है. So the melting point of ice is 270.15 Kelvin. इसमें दिया हुआ है, केल्विन में दिया हुआ है. तो इसका यूनिट डिफर करता है, एक एक का यूनिट जो है ना. आपको पता है केल्विन स्केल क्या है, पता है क्या? नहीं पता. The Kelvin is the unit of temperature. तो डिफरेंस स्केल क्या होता है सर? देयर इज टू टाइप्स ऑफ थर्मामीटर, वन मेजर अ टेंपरेचर एंड वन मेजर अ केल्विन. डिफरेंट यूनिट्स ऑफ टेम्परेचर में हम लोग क्या देख सकते हैं, जैसे कि ऐसा यूनिट है
जीरो डिग्री सेल्सियस इक्वल टू क्या है 273 केल्विन। ओके, जीरो डिग्री सेल्सियस का मतलब एक तो सेल्सियस होता है, एक केल्विन होता है और एक फारेनहाइट होता है, फारेनहाइट होता है ना। जैसे हम लोग टेम्परेचर मेजर करते हैं तो क्या करते हैं, कौन से स्केल में करते हैं, फारेनहाइट में करते हैं। तो फारेनहाइट में इसका क्या होता है 32 रहता है और मैक्सिमम रहता है 212। जैसे हम लोग बुखार मापते हैं ना तो क्या बोलते हैं 98 बोलते हैं, है ना। तो 98 डिग्री सेल्सियस होगा तो हम लोग बचेंगे क्या, नहीं। जैसे आज का टेम्परेचर कितना है, टूडेज टेम्परेचर, अभी हम लोग जहां पे बैठे हुए हैं कोलकाता में 29.5 डिग्री सेल्सियस है अभी टूडेज टेम्परेचर अभी। तो देखिए ये सेल्सियस है, अगर ये 100 तक पहुंच जा रहा तो क्या होगा, हम लोग जिंदा नहीं रह पाएंगे शायद, इतना बढ़ जाएगा, है ना। हाईएस्ट होता है 52 डिग्री सेल्सियस, इससे ज्यादा में अगर होगा तो दिक्कत होगी इंसानों को जिंदा रहने के लिए, है ना। तो फारेनहाइट जो इसीलिए इसको मापा जाता है, जो तापमान हम लोग मापते हैं बुखार का टाइम में, तो इसमें किस में मापते हैं, फारेनहाइट में मापते हैं। तो एक डिग्री सेल्सियस का मतलब कितना होता है, सब लिख लेना है आपको, 33.8 फारेनहाइट है। तो ये स्केल का तीन तरह का स्केल होता है, स्केल्स होता है ना, स्केल्स। एक हो गया कि आपका सेंटीग्रेड होता है, एक हो गया फारेनहाइट होता है, और एक हो गया केल्विन होता है। तो ये सेल्सियस स्केल में हम लोग कैसे मापते हैं इसको, सेंटीग्रेड बोलते हैं या सेल्सियस, कुछ भी। इसका इसमें दो दो चीज रहता है, एक मिनिमम टेम्परेचर और एक मैक्सिमम, मतलब निम्न तापमान और ऊर्ध्व तापमान, ठीक है। तो इसमें तीन चीज रहता है ना, तो आप बता सकते हैं इसमें कौन से स्केल में क्या रहता है, पता है आपको, कौन बताएगा, कौन बताएगा, पता नहीं कुछ तो बोलो, ठीक है। इसका हो गया आपका मिनिमम जो है 32 और मैक्सिमम जो है 212, ठीक है। इसका हो गया 0 डिग्री सेल्सियस और मैक्सिमम हो गया 100 डिग्री सेल्सियस। और केल्विन का भी हम लोग पता है, केल्विन का कितना होता है, केल्विन का कितना होता है, जीरो केल्विन, तो 273। तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड का मतलब क्या है, 273, टू बी एग्जैक्ट 270.15 के, और मैक्सिमम इसका रहता है 373.15 के। तो ये क्या है, मतलब ये फ्रीजिंग पॉइंट है और ये बॉइलिंग है। जीरो डिग्री सेल्सियस में ये फ्रीज होता है, फारेनहाइट में 32 में होता है, केल्विन में 273 में होता है, और सेल्सियस स्केल में 100 डिग्री में होता है, फारेनहाइट में 212 में होता है, केल्विन में 370 डिग्री। मतलब हम लोग जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्केल है इसको मेजर करते हैं, है ना। आर यू गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? यस सर, यस सर। इसके बारे में हम लोग पढ़े थे क्या बचपन में? नहीं, नो।
अच्छा तो इसको लिख लेना है, सब लिख लिया है क्या? यस सर, तो लिखा है। जो नहीं लिखे लिख लीजिए और अपना हैंड रेस कीजिए, जब इसका हो गया वो लाइक साइन दीजिए। सर डन। सलाम अलैकुम। हाँ तो ये जो अपर लिमिट है और ये लोअर लिमिट है, तो मैं अगर पूछता हूँ कि सेल्सियस स्केल का अपर लिमिट कितना है कौन बताएगा? जीरो डिग्री। कितना है? जीरो डिग्री। नहीं अपर लिमिट जीरो नहीं है, अपर 100 डिग्री है। सर 100 डिग्री है। लोअर? तो जीरो। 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 तो केल्विन का कितना होता है? 273.15 के। अच्छा तो मैं ये बताओ कि फ़ारेनहाइट का टेम्परेचर इंटरवल्स का होता है, कितना टेम्परेचर इंटरवल होता है? अभी मैं पूछा कि टेम्परेचर इंटरवल क्या है? टेम्परेचर इंटरवल नहीं, 12 फ़ारेनहाइट तो नहीं, 232 को माइनस करना है, जितना होगा उतना होगा 180। फाइन। तो इस हिसाब से देखिए डिपेंड करता है, सेल्सियस और केल्विन का जो एक ही है उसका इंटरवल कितना है? 100। लेकिन इसका इसका इंटरवल कितना है, चेंज हो गया, इसका इंटरवल जो है चेंज हो गया है ना? यस सर। और कहाँ पे बुला रहा है? अच्छा अभी हमको बताइए, जो हम लोग बुखार में अपना ये करते हैं ना, बुखार मापते हैं, तो वो कौन सा टेम्परेचर में मापते हैं? तो हम लोग नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर कितना होता है सर? नॉर्मल 32। हाँ 37 डिग्री फ़ारेनहाइट। नहीं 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 पागल, 32 से हो रहा है ना, मर जाएगा आदमी उतना कम होगा तो। सर 98। तो इसको अभी ये हम लोग कंफ्यूज्ड हो जाते हैं कभी कभी जब ये देखते हैं न्यूज देखते हैं, तो इसमें क्या होता है कि इसको समझ में नहीं आता है कि कौन सा क्या दिखा रहा है ना, कि अभी टेम्परेचर में दिखा है कि इतना, अभी इसमें दिखा रहा है इतना, तो ये बात समझ में नहीं आता है, तो इसीलिए उसको कन्वर्ट कर लेना है। जिसका भी कैलकुलेटर रहेगा अपना घर में, कैलकुलेटर नहीं मोबाइल फोन रहेगा, तो उसमें एक ऑप्शन कैलकुलेटर के साथ आता है कि आप कोई भी चीज को कन्वर्ट कर ना, तो यस सर। अच्छा तो अभी हम लोग अगर बोला कि 40 डिग्री सेंटीग्रेड को हमको कन्वर्ट करना है तो कैसे करेंगे? कैसे करेंगे? फोर्टी डिग्री सेल्सियस को अगर कन्वर्ट करेंगे तो कैसे करेंगे? देखिए ये दो यूनिट का कन्वर्सन का फॉर्मूला है, सी बाई फाइव इक्वल टू एफ माइनस 32/9। सी बाई फाइव इक्वल टू एफ माइनस 32/9, ठीक है।
अच्छा तो ये हो गया आपका। चलिए आपको एक एक चीज दिखा देते हैं, थोड़ा सा कुछ समझ में आ जाएगा। हम लोग इसको क्यों पढ़ा रहे थे कि तापमान को मापने के लिए पढ़ा रहे थे, है ना। केल्विन स्केल ऑफ टेम्परेचर आपको थोड़ा सा देख लेना है तो उसको समझ में आ जाएगा। थोड़ा सा इसमें कम में कौन सा दिखा रहा है, सभी ज्यादा दिखा रहा है। जून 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 टाइम भी हो जा रहा है। Every Magnum almond is expertly crafted with hand-picked Madagascan vanilla, crunchy Australian almonds, and high-quality Belgian chocolate. Take pleasure seriously. Magnum, true to pleasure. एक टेम्परेचर का जो थर्मोमीटर हम लोग लेते हैं वो इस तरह का देखने में होता है ना। होम्स व्हेन यू आर सफरिंग फ्रॉम अ फीवर, व्हेन यू आर सफरिंग फ्रॉम अ फीवर योर पेरेंट्स यूज इट टू मेजर द टेंपरेचर। जो तापमान होता है अभी तो डिजिटल थर्मोमीटर आ गया है। प्योर वाटर सबसे होता है नॉर्मल एटमॉस्फेरिक प्रेशर। मेल्टिंग पॉइंट क्या है, यू नो मेल्टिंग पॉइंट ऑफ प्योर आइस एंड नॉर्मल एटमॉस्फेरिक प्रेशर। लेट अस फाइंड आउट हाउ वी आर क्रिएटिंग द नॉर्मल एटमॉस्फेरिक प्रेशर एंड द पॉइंट length point in case of any material low point hai, upper directly fixed point dependent on the lower fixed point. That is upper fixed point kitna ho gaya, jaise hum log dikha rahe the usme kelvin ka celsius ka dekhiye kitna ho gaya 100 degree celsius sir 100 degree celsius aur iska lower fixed point kehte hain, hai na। theek अपर फिक्स पॉइंट और लोअर फिक्स पॉइंट जो है इसको हम लोग करते हैं, तो इस हिसाब से हम लोग इसको फ्रीजिंग पॉइंट भी बोल सकते हैं और ये भी बोल सकते हैं। ऑन द अदर हैंड इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, इसको हम लोग एक एक लाइन यहाँ पे डालना है। तो ये जितना भी है ये हो गया आपका लोअर फिक्स पॉइंट, है ना, नीचे वाला। अब ऊपर वाला क्या बोलते हैं, फिक्स पॉइंट। ठीक है, आज इतना ही नहीं तो ज्यादा हो जाएगा, फिर अगला दिन में हम लोग चेंज ऑफ स्टेट करेंगे, कैसे पढ़ाना है, चेंज कैसे करते हैं। खाली एक चीज लिख के हम खत्म करते हैं, जैसे कि आप लोग अभी बताएं बहुत अच्छे तरह से, आप लोग के अंदर से जो आंसर आया उसी का मैं एक फ्लो चार्ट बनाता हूँ। ये हो गया सॉलिड स्टेट और ये हो गया लिक्विड स्टेट और ये हो गया आपका गैसियस स्टेट। गैस स्टेट तो इस पे हम लोग जो कन्वर्ट करेंगे कैसे कन्वर्ट करेंगे इसको थोड़ा सा चर्चा करते हैं ना। देखिए सॉलिड से हम लोग जब लिक्विड करेंगे तो क्या करना है, इसको हीट देना है ना, हीट। और लिक्विड से भी गैस में जाएंगे तो इसमें भी क्या देना है, हीट देना। लेकिन अब उल्टा काम करेंगे तो कैसे होगा इसको थोड़ा सा हमको समझना है। तो रिवर्स करते हैं, रिवर्स करेंगे तो इसमें क्या करते हैं, इसमें कूल करना है, गैस से इसको लिक्विड करेंगे कूल करना है, और लिक्विड से भी सॉलिड में जाएंगे तो इसमें भी क्या करना है, कूल करना कूल। बाकी चीज हम अगला दिन समझाएंगे कैसे कूल करते हैं, कैसे हीट करता है तो सबको पता है, लेकिन कूल कैसे करेंगे और कैसे फेज चेंज होता है, जबकि थोड़ा सा आपको आज पता लग गया कि जो फेज जो है काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाता है, स्पेस पार्टिकल्स में बढ़ जाता है, उस हिसाब से लिक्विड में कन्वर्ट होता है, फिर लिक्विड को फिर ज्यादा हीट देते हैं तो और काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाता है और स्पेस बढ़ जाता है, तो ये गैसियस स्टेट में कन्वर्ट हो जाता है। अब उल्टा जब करेंगे तो उल्टा होगा काम, तो इसके बारे में अगला क्लास में इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। इसको अच्छे तरह से पढ़ लेना है, पेज नंबर 7 तक अच्छे तरह से पढ़ना है इसको, ठीक है। यस सर।
ठीक है इंशाल्लाह आज के तरह टास्क करते हैं, और सब अपना टास्क करके भेजिएगा, है ना? ठीक है जी सर, अल्लाह हाफिज़।